गर्मी बहुत तेज थी। सारे जानवर पसीने में तर थे। एक होशियार तोते ने सोचा, क्यों ना बर्फ बेचूं, सबको ठंडक भी मिलेगी और मुझे खाना भी। उसने पेड़ के नीचे छोटी बर्फ की दुकान लगाई। वो बोला, आओ आओ ठंडी बर्फ लो। खरगोश, बंदर और गिलहरी सब आए। तोते ने सबको बर्फ दी और बदले में अनाज पाया। शाम को तोता मुस्कुराया, वाह, सबको ठंडक मिली और मेरा पेट भी भर गया।